हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आज की इस वीडियो में। आज मैं इस वीडियो में गिलिंटस कफ सिरप जो आता है उसका फुल रिव्यू लेके आया हूँ। इस वीडियो में हम जानेंगे कि गिलिंटस जो एक कफ सिरप यानी कि एक्सपेक्टोरेंट जो आती है, इसका यूज क्या होता है, इसका डोज क्या होता है, इसका साइड इफेक्ट क्या होता है और कब किस कंडीशन में यूज करना चाहिए, किसको नहीं करना चाहिए, सारी चीज़ें हम जानेंगे इस वीडियो में। तो आप लोग देख सकते हैं कि गिलिंटस जो होता है कुछ इस तरह के पैकिंग में आता है जो आप लोग को स्क्रीन पर शो हो रहा होगा। तो आप देख सकते हैं ये 100 ml की पैकिंग में आती है। 100 ml की पैकिंग में आती है ये। इसको बनाने वाला कंपनी है एसटीपी फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा इसको बनाया जाता है। और यदि हम इसका प्राइस की बात करें तो प्राइस इसका 126 मतलब 126 रुपये के आसपास किसी भी मेडिकल स्टोर से आपको ईजी वे में अवेलेबल हो जाती है। बहुत ही बेहतर कफ सिरप होती है। तो चलिए हम लोग इसका यूज देख लेते हैं कि हम लोग कब कब इसको यूज कर सकते हैं। जैसे खांसी में हम इसे एज ए कफ रिलीफ के लिए यूज कर सकते हैं। ये मेटाबॉलिक एल्कलोसिस जो होता है यानी कि पीएच टिश्यू का जो स्लाइटली इंक्रीज हो जाता है तो उस कंडीशन में भी हम इसको यूज कर सकते हैं। लो लेवल ऑफ क्लोराइड आयन उस कंडीशन में भी यूज कर सकते हैं। पेन इन शोल्डर जॉइंट अगर ऐसा भी कंडीशन है तो आप यूज कर सकते हैं। एसिडिटी, किडनी स्टोन, रनिंग नोज, ये सभी समस्याओं से छुटकारा दिलाती है हमें गिलिंटस सिरप। चलिए हम इसका साइड इफ़ेक्ट देख लेते हैं। साइड इफ़ेक्ट इसका है जैसे फीवर आ जाता है, इरेगुलर ब्रीदिंग हो जाता है, ब्रेडिकार्डिया एंड ट्रैकिकार्डिया जैसे मतलब बीपी मतलब बढ़िया घट जाता है, ऐसे कंडीशन आपको देखने को मिल सकता है। चलिए अब हम इसका डोज की बात कर लेते हैं। तो इसका डोज हो जाएगा जो कॉमन डोज है, जैसे 2 से 5 साल के जो बच्चे हैं इसको आप 2 से 3 ml 2 बार दे सकते हैं। और यदि 6 से 12 साल का जो बच्चे हैं इसको आप 5 ml दिन में 2 बार दे सकते हैं। और जो एडल्ट होता है मतलब जो 12 साल से ज़्यादा है उसको 10 ml दिन में 2 बार दे सकते हैं। प्रिकॉशंस की बात कर लेते हैं। जैसे प्रेगनेंसी में कोई लेडीज अगर प्रेग्नेंट है तो इसको नहीं लेना चाहिए, डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही लेना चाहिए। हर्बल सप्लीमेंट यानी विटामिन अगर ऐसे कुछ ले रहे हैं तो नहीं लेना चाहिए आपको। अगर कोई अदर मेडिसिन ले रहे हैं तब पर भी नहीं लेना चाहिए। अगर जो लैक्टेशन मदर होता है जो अपने बच्चे को दूध पिलाता है, ब्रेस्ट फीडिंग करवाते हैं तो वैसे लेडीज को भी नहीं लेना चाहिए। यदि आप लोग लेते भी हैं तो अपने नज़दीकी डॉक्टर से एक बार सलाह जरूर ले लें। ओके, थैंक्स फॉर वॉचिंग।